नमस्कार मित्रों। बरेली बदायूं की दुर्घटना को देखिए। रामगंगा नदी पर जो आधा पुल बना है और जीपीएस के कारण जो दुर्घटना हुई है उसके लिए जिम्मेदार कौन है। जीपीएस के सिग्नल के हिसाब से गाड़ी चल रही थी, ठीक है, गाड़ी तेज और रफ्तार में थी, लेकिन पुल का निर्माण आधा ही हुआ था। यहाँ पर कोई सिग्नल नहीं था जिससे कोई रोक सके अपने आप को, और पुल नदी में गिर जाती है और 3 व्यक्ति की दर्दनाक मौत हो जाती है। इस मौत के लिए जिम्मेदार कौन है? क्या प्रशासन को यह स्पष्ट नहीं करना चाहिए था? क्या यह टेक्नोलॉजी की कहीं ना कहीं खामियां है या व्यक्ति की खुद की जिम्मेदारी है? आप इन सब चीजों को किस रूप में देखते हैं? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। साथ ही इसे भी ध्यान रखें कि आगे हम लोग भी जब ड्राइव करें तो इन सब चीजों को नजरअंदाज नहीं करें। तो आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में अवश्य दें।